Hello friends, a warm welcome and continuing the series of understanding the questions and also trying to see that what elements we can bring into answers so that our answers become more meaningful and also they reflect upon good ideas. We now are taking up questions from General Studies Paper 1, questions from Modern India, Heritage, Art, Culture and other elements including Geography and also the World Geography. So starting with the question number 1 over here. The Third Battle of Panipat did not decide who would rule India, but rather who would not. Now, this question is in context of when East India Company is coming up, they are trying to have control over Bengal. If you are aware, Third Battle of Panipat is taking place in 1761, whereas Battle of Plassey is taking place in June 1757. So basically, the question is demanding you to understand कि थर्ड बैटल ऑफ पानीपत अगर कोई जीत रहा है तो वो भी रूल नहीं कर रहा है इंडिया को, जो हार रहा है वो भी रूल नहीं कर रहा है इंडिया को, यानी कोई और थर्ड पार्टी को उसके लिंक पर देखना है. तो लेट्स सी व्हाट द आंसर इज टॉकिंग अबाउट एंड देन वी विल टेक अप. चलिए, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत 1761, मराठा एंड अफगानी. Yeah, so we should not have written Afghani, it should be Afghans. If I'm not wrong over here, it is Afghani likha hai. Under Ahmad Shah Durrani, theek hai, led to defeat of Maratha Confederacy. Okay, it decided who would not rule India. Maratha's top commanders, Sardars, were killed in battle, which they did not from until 1772. Death of Sadashiv Rao. Sadashiv Rao death. Mughal Emperor Shah Alam II was subservient to the Afghan ruler Ahmad Shah, thereby weakening his rule further around. And then tisra jo element hai, despite win, Afghan aage term kya hai ye? Moderates were not in position to consolidate their gain, instead adopted policy of loot. Baat to sahi hai. Thus, all the participants, Maratha Confederacy, Mughal, Afghan, Nawab of Awadh, became weakened militarily and resources exhausted. At the same time, British East India Company had consolidated their position in Bengal after Battle of Plassey by defeating French. Ye wo focused on North India. Battle of Buxar 1764 took place, which resulted in East India Company being leading contender for the nomination in Delhi. So, second jo paragraph hai answer ka, wo jyada structured hai. Pehla paragraph effects ko bata raha hai, lekin wo itna structured nahi ho paya jitna hona chahiye. क्वेश्चन ने पूछा था कि भाई थर्ड बैटल ऑफ पानीपत से ये डिसाइड नहीं हुआ कौन रूल करेगा, ये डिसाइड हुआ कौन रूल नहीं करेगा. तो उसी बात को बताना था, तो वो बताने के चक्कर में कुछ फैक्ट्स, थोड़े ज्यादा फैक्ट्स लाने के चक्कर में, या फिर बताइए कि जो फैक्ट और एनालिसिस का करेक्ट पिक्चर होना चाहिए वो फर्स्ट पैराग्राफ या फर्स्ट पार्ट ऑफ द आंसर में नहीं हो पाया, सेकंड पार्ट में दिखाई दिया. सो एवरेज मार्क्स विल ओनली बी गिवन. चलिए आगे. नेहरू रिपोर्ट 1928, फर्स्ट एफर्ट टू फ्रेम ए कॉन्स्टिट्यूशन वॉज नथिंग मोर देन अ बंच ऑफ कॉम्प्रोमाइज. अब ये कॉम्प्रोमाइज किसकी नजर से है, ये है क्वेश्चन. क्रिटिकली एनालाइज इसीलिए आ गया, यानी कि बंच ऑफ कॉम्प्रोमाइज, अगर आप नेहरू की बात करोगे, अगर आप सुभाष चंद्र बोस की बात करोगे, अगर आप एक्सट्रीमिस्ट की बात करोगे, अगर आप नेशनलिस्ट की बात करोगे, तो वो अपने आप में बंच ऑफ कॉम्प्रोमाइज बन गया. लेकिन अगर आप गांधीयन थॉट्स की बात करते हो, यदि आप मॉडरेट्स की बात करते हो, यदि आप लॉन्ग टर्म फ्रीडम स्ट्रगल की बात करते हो, यदि आप इंडियन जो वर्नाकुलर न्यूज़पेपर से लेकर इंडियन लिटरेचर से लेकर जो सारे एलिमेंट जनता तक पहुंच रहे थे, तो क्या वो आपकी कॉम्प्रोमाइज है? और ब्रिटिश अगर माइट की बात करते हो, तो क्या वो कॉम्प्रोमाइज है? ऐसा देखना है इसको. सो नेहरू रिपोर्ट बहुत अच्छी लाइन है, अकोमोडेटिव स्टैंस दिखाया. चलिए आगे. डिमांड फॉर डोमिनियन स्टेटस, अडल्ट फ्रेंचाइज, बिल ऑफ राइट्स, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी, माइनॉरिटी सेफगार्ड, सेपरेट इलेक्ट्रेट्स. उसने सेपरेट इलेक्ट्रेट्स की बात नहीं की थी, ये फिफ्थ नंबर स्टेटमेंट रॉन्ग है. सेपरेट इलेक्ट्रेट्स को वो रिजेक्ट करता है. नेहरू रिपोर्ट इज आस्किंग फॉर यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज एंड नॉट सेपरेट इलेक्ट्रेट्स. सो दिस पॉइंट इज फैक्चुअली इनकरेक्ट ओवर हियर. लेकिन पोजीशन को क्रिटिसाइज हिंदू महासभा ने किया, किया होगा बिल्कुल. माइनॉरिटी और सेपरेट इलेक्ट्रेट अपीजमेंट की जो आप बात कर रहे हैं, आर यू श्योर कि ये ऐसा था? ये आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए. मुस्लिम लीग उसको क्रिटिसाइज करेगी क्योंकि वो नॉन थर्ड रूल और वन थर्ड राइट्स की जो बात है उसके लिए, और रेजिडुअल पावर, जो फेडरल पावर या रेजिडुअल पावर जो होनी चाहिए प्रोविंसेस के पास, उसके लिए भी उसको क्रिटिसाइज करेगा. कम्युनिस्ट भी क्रिटिसाइज करेंगे बुर्जुआ डोमिनेटेड इकोनॉमिक पॉलिसी के लिए, बिल्कुल सही बात है. न्यू रेडिकल जो कांग्रेस में सुभाष चंद्र बोस, वो क्रिटिसाइज करेंगे क्योंकि वो सॉफ्ट था. चलिए आगे.
एफर्ट फ्रेम कॉन्स्टिट्यूशन, इट वॉज मोर देन ए बंच ऑफ कॉम्प्रोमाइज। अब आपने सही बात तो समझाई लेकिन फिर भी इतना कॉन्फिडेंस शो नहीं किया, आंसर क्लैरिटी से आया नहीं, कॉन्फिडेंस की वजह से नहीं आया। अदरवाइज थॉट प्रोसेस वॉज वेरी क्लियर इन माइंड, लेकिन थॉट प्रोसेस को जब राइटिंग में लिखा गया तो वो लिखने के तौर के ऊपर पूरी तरीके से एग्जैक्टली पोर्ट्रे नहीं हुआ, यानी पढ़ाई वाला काम पूरा हो चुका है। यानी यंग कार्टर की बात करते हैं, स्ट्रगल स्ट्रगल ट्रूस की बात करते हैं, ब्रिटिशर्स की बात करते हैं कि क्या इंडियन कैपेबल थे या नहीं थे, कांग्रेस लीडर्स की बात करते हैं, तो ये सारा का सारा ठीक है। आंसर में जो फैक्चुअल एलिमेंट्स होने चाहिए वो बिल्कुल सही है, आंसर के अंदर जो एनालिसिस होना चाहिए वो भी सही है, लेकिन एनालिसिस टूट टूट के आ रहा है। एक फ्लो में, एक बार में, एक तरीके से, एक स्ट्रक्चर्ड अप्रोच में आंसर पहले आंसर की तरह ही, ये आंसर भी क्लिनिकल अप्रोच कोशिश तो कर रहा है लेकिन कर नहीं पा रहा है। शॉर्ट्स तो अच्छे लगाए लेकिन स्कोर एवरेज एवरेज ही रहेगा, एवरेज से थोड़ा ज्यादा हो सकता है लेकिन उससे ज्यादा नहीं हो सकता। चलिए आगे। अब थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ जो वाटरशेड मूवमेंट, ठीक बात है, अफगान अब रोहिल्ला अवध, ठीक बात है, चलो आपने बता दिया। बिफोर हुआ मराठा वर ए स्ट्रॉन्ग पावर, ठीक बात है, मुगल वर एंड नॉमिनल पावर, चलो आगे चलो आगे। मैसिव डिफीट क्वेश्चन, ये पूछ ही नहीं रहा कुछ जो आप सब लिख रहे हैं। महाजी सिंधिया ने ये कर दिया, अवध और रोहिल्ला ने ट्रिब्यूट दे दी, अफगान का आलम टूट हो गया, सिख एम्पायर स्टार्ट हो गया, अल्टीमेटली ब्रिटिश आ गए, लेकिन क्वेश्चन ने ऐसा नहीं पूछा था, इसीलिए ऑफ ट्रैक है। इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी है, कंटेंट बहुत अच्छा है, कंटेंट राइटिंग के लिए इसे हम अच्छा कह सकते हैं। चलिए आगे। नेहरू रिपोर्ट 1928 चैलेंज है इंडियंस के लिए। आप सबसे पहले तो आपको बताना चाहिए था, हाँ बिल्कुल सही बात है, आपने बताया साइमन कमीशन के अपोजिशन के लिए, अपोजिशन के लिए है बंच ऑफ अनईजी कॉम्प्रोमाइजेस। तो क्या वाकई जो आपने बिल्कुल बिल ऑफ राइट्स की बात की, इक्वल राइट्स की बात की, फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात की, अपने आप में अनईजी स्टैंड से, क्योंकि इंडिया में बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी है, इंडिया में जो फ्रीडम स्ट्रगल अभी चल रही है वो पीक पे नहीं आई है, सारे इंडिया के सेक्शंस को स्वराज की कॉन्सेप्ट को लेकर उनकी एस्पिरेशंस को जोड़ना बहुत मुश्किल है। दैट इज वाई जो भी नेहरू रिपोर्ट बात कर रही है वो अपने आप में स्ट्रक्चर तौर पे, इंस्टीट्यूशनल तौर पे, कॉन्स्टिट्यूशनल तौर पे पहली बार बाहर लेके आना अपने आप में यही बहुत बड़ी बात है। और साथ में जो अनईजी कॉम्प्रोमाइजेस की आप बात कर रहे हैं, बिल्कुल है, डोमिनेंट स्टेटस डिमांड कर रहे हैं, वो मिलना तो डोमिनेंट स्टेटस भी नहीं था, आप फ्रीडम की बात करेंगे तो वो तो मिलने की बहुत दूर की बात है। कोऑपरेशन नहीं हुआ मुस्लिम लीग और महासभा और बाकी इसकी, ये जो क्वेश्चन अभी जो ये क्वेश्चन सामने मेरे है इसका स्ट्रक्चर पहले वाले आंसर से, जो सेकंड आंसर है उससे ये स्ट्रक्चर ज्यादा अच्छा है, खासकर जब हम सेकंड पार्ट की बात करते हैं। तो अच्छे पॉइंट्स हैं, जैसे लैंग्वेज ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया वुड बी हिंदुस्तानी, लेकिन एक कंफ्यूजन था मुस्लिम कम्युनिटी के, डाउट की डाउट था उनको कि ये क्या हो रहा है, क्या हम सेकंड ग्रेड सिटीजन हो जाएंगे, क्या हम साइडलाइन हो जाएंगे, इस तरह की जो थोड़ी बहुत नैरो माइंडेड या कह लीजिए जो प्रेजुडिस बातें हैं वो फ्रीडम स्ट्रगल का पार्ट नहीं थी, लेकिन फिर भी कुछ एलिमेंट ऐसा डिबेटेबल तौर पर सोच सकते हैं। तो मिक्स बैग था बिल्कुल, और उसको ब्रॉड सपोर्ट नहीं मिला डाइवर्स ग्रुप से, जैसा कि पहले वाले आंसर में बताया। तो किसने क्या क्या सोचा वो भी ठीक था, पहले वाले आंसर में आपने बिल्कुल सही बोला कि रेडिकल क्या सोच रहे हैं, कम्युनिस्ट क्या सोच रहे हैं, हिंदू महासभा क्या सोच रहे हैं, लेकिन उसको लेके आने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि वो आंसर के जो बात है ना उसको बताए। अनईजी कॉम्प्रोमाइजेस को क्रिटिकली एनालाइज करने की बात की जाए तो दोनों बातें करिए कि अगर ऐसा होता, अगर अगर मान लीजिए हमारा जो नेशनल मूवमेंट है वो और ज्यादा उसी टाइम और ज्यादा स्ट्रेंथेंड होता, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट अगर मान लो बंद नहीं होता, और उसके बाद जो बीच का पीरियड है उस टाइम पे कॉम्युनलिज्म ना होता, और जो ब्रिटिश की जो डिवाइड एंड रूल पॉलिसी जिसकी चर्चा आप में से किसी ने भी नहीं की, अगर वो अपने पीक के ऊपर जाने की बात नहीं करती तो फिर यही जो नेहरू रिपोर्ट है हो सकता है कि ये आगे का रास्ता भी अख्तियार करती। नेहरू रिपोर्ट जो मुस्लिम लीग और कांग्रेस के लिए पार्टिंग ऑफ वेज बन गया, दैट इज वॉट ब्रिटिश ऑलवेज वॉन्टेड एंड दैट इज वॉट हैपेंड। इसीलिए आपको ना एक मिक्स पिक्चर देनी है। चलिए आगे। थर्ड बैटल ऑफ पानीपत 1761 ट्राइपार्टाइट अलायंस बता दिया आपने, रोहिलखंड अफगान अवध अगेंस्ट द मराठा एक्सपीडिशनरी फोर्सेस। ओके, आउटकम आपने बता दिया, आउटकम नहीं पूछा है क्वेश्चन ने, अंपायर आपने बनाया बढ़िया बात है, लेकिन क्वेश्चन आउटकम नहीं पूछ रहा है, क्वेश्चन ये बोल रहा है कि अब आप क्वेश्चन को यहाँ लिख रहे हैं, डिडंट डिसाइड हु कुड रूल इट इंस्टेड हु वुड नॉट रूल। टू नॉट रूल में आपको डायरेक्टली इस आंसर में पहले ही लेके आना चाहिए था कि मराठा वर एस्पायरिंग पावर, मराठा वॉन्टेड टू सप्लांट द मुगल्स, लेकिन थर्ड बैटल ऑफ पानीपत ने प्रूव कर दिया कि मराठा वर नॉट गोइंग टू रूल इंडिया एज सच। इट वॉज नॉट क्लियर हु इज गोइंग टू रूल, बट इट इज डेफिनेटली इट वॉज क्लियर दैट मराठाज आर नॉट गोइंग टू रूल। मुगल वर बिकमिंग एंसिलरी, और अफगान का जैसे कि पहले आंसर में ही बताया, दूसरे में ही बताया कि अब दूसरे में तो नहीं बताया, पहले में बताया कि अफगान तो अपने आप में पॉलिसी ऑफ लूट को फॉलो कर रहे हैं।
आउटकम ऑफ वॉर सिंपली द डिफीट ऑफ मराठास और नो पोस्ट वॉर सक्सेशन वैक्यूम गॉट इमर्ज। पता नहीं ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पे फिट नहीं हो रहा है। मराठा राजपूत और रीजनल ग्रुपिंग्स जो है डिस्पाइट हैविंग मिडिल ईस्ट के ज्योग्राफिकल पावर कांट रूल इंडियन रिप्लेस मुगल एम्पायर। सही बात है, चलो ठीक है। फिर वही डिफीट ऑफ मराठास, तो आंसर का स्ट्रक्चर थोड़ा बिगड़ गया, ठीक से पोर्ट्रे नहीं कर पाए, सेम चीज रिपीट हो रही है। और ये जो फोर्थ पॉइंट है, यहाँ पे ब्रिटिश आने चाहिए थे, ब्रिटिश की चर्चा होनी चाहिए थी जो कि पहले आंसर में हुई भी है, इसीलिए ये यहाँ पर हम इसको मार्क्स नहीं दे सकते, इसलिए एवरेज से भी कम मार्क्स आएंगे। मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट प्रूव सक्सेसफुली द कॉन्स्टिट्यूशनल सेंस, बहुत अच्छी लाइन है पहले वाली। अपीयर्ड एज अ बंच ऑफ अनईजी कॉम्प्रोमाइज, नहीं बोला अपीयर्ड है, उसने बोला है भाई अपीयर्ड क्या, ऐसा बंच ऑफ कॉम्प्रोमाइजेस क्या उसको आप मानते हो अनईजी कॉम्प्रोमाइजेस से। क्रिटिकली एनालाइज करना है कि वो अनईजी कॉम्प्रोमाइज है भी या नहीं है, आपको एग्जामिनर बोल रहा है भाई तू डिसाइड कर कि वेदर इट इज अ कॉम्प्रोमाइज और नॉट। इट इज नॉट ए कॉम्प्रोमाइज ऑन नेशनल मूवमेंट, इट इज नॉट ए कॉम्प्रोमाइज ऑन द फ्यूचर ऑफ इंडिया, इट इज नॉट ए कॉम्प्रोमाइज ऑन द फर्दर स्ट्रगल, इट इज ए कॉम्प्रोमाइज ऑन द एस्पिरेशन ऑफ द इमीडिएट पीपल लाइक सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, हु वॉन्टेड कि भाई इनको इंडिपेंडेंस मांगनी चाहिए। इट मे बी अ कॉम्प्रोमाइज फॉर दोज हु वॉन्टेड टू प्रमोट कम्युनलिज्म, इट मे बी अ कॉम्प्रोमाइज फॉर मुस्लिम लीग रेडिकल एलिमेंट, इट मे बी अ कॉम्प्रोमाइज फॉर रेडिकल एलिमेंट्स ऑफ द कांग्रेस, इट मे बी अ कॉम्प्रोमाइज फॉर हिंदू महासभा, दोज एलिमेंट्स ऑफ हिंदू महासभा हु आर नॉट रेडी टू हैव एन अकोमोडेटिव स्टैंड विद मुस्लिम लीग, उनके लिए हो सकता है। तो कॉम्प्रोमाइजिंग ऑफ सोशलिस्टिक एस्पिरेशन नहीं है, ऐसा नहीं कह सकते हम। सोशलिस्टिक एलिमेंट तो आ रहा था, वो आगे बढ़ भी रहा था। आप यूनिवर्सल एडेड फ्रेंचाइज की बात करते हो, आप फेडरल स्ट्रक्चर की बात करते हो, तो ऐसा नहीं है। रिपोर्ट पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात कर रही है, बाइकैमरलिज्म के साथ रेजिडुअल पावर की बात कर रही है, ज्वाइंट इलेक्टोरेट्स की बात कर रही है, फंडामेंटल राइट्स और सेक्युलरिज्म की बात कर रही है, तो ऐसा नहीं है। तो ब्रिटिश फॉर्म ऑफ रूल इंस्टीट्यूट ऑफ ब्रिटिश लेड रूल जो आप ये बात कह रहे हैं, ये माइलस्टोन अचीवमेंट है। अच्छा लगा लास्ट में जो ब्रिटिश है, ब्रिटिश फॉर्म ऑफ रूल को तो नहीं डिबेट कर रहा है, वो भी वो जानता था उसके बिना रास्ता आगे नहीं जा रहा है। दे वांटेड टू गो फॉर द इंडियन फॉर्म ऑफ रूल थ्रू ब्रिटिश, दैट वाज द ओनली थिंग, यू हैव टू गो थ्रू इट, यू आर नॉट पावरफुल इनफ कि आप ब्रिटिश को एक ही दिन में लात मार के अपना कुछ भी कर रहे हो, ऐसा नहीं हो सकता था। चलिए आगे। ओके, वो बैटल ऑफ पानीपत फॉर फोर्सेस ऑफ अहमद शाह अब्दाली, चलिए आगे चलिए। मराठा बैटल डिफीटेड विक्ट्री, अहमद शाह अब्दाली वाज नॉट एबल टू मैनेज द डिफीट, मैनेज द अफेयर्स ऑफ दिल्ली। उसके बाद अदर साइड, उसके बाद डिफीट, वेरी प्रेस्टीज ऑफ द मराठा, आफ्टर सम टाइम बालाजी बाजीराव ऑल्सो डेड, तो स्टोरी बताने की जरूरत नहीं थी। और एट द टाइम ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी एंड ऑल्सो दे हैव ऑलरेडी, आपने बैटल की बात, ट्रेचरी की बात की, नेबर किल की बात की, तो यानी नैरेटिव फिर तो ज्यादा हो गया, स्टोरी जो है उसकी ज्यादा लंबी हो गई। दे हैव इम्पोर्टेड, दे हैव इम्पोज सब्सिडरी अलायंस पेशवा, तो ये बात नहीं बतानी है, ये आपके मेंटल स्ट्रक्चर में चलना चाहिए, आंसर में इसके आगे का फॉर्मेट आना चाहिए था। तो यही आंसर जिसने भी लिखा है उसको जब वो दोबारा लिखेंगे तो हो सकता है कि रियल आंसर आ जाए। चलिए आगे। तो एक्सेप्टिंग, इसमें मार्क्स नहीं आएगा, इसमें भी 3 नंबर आने चाहिए मैक्सिमम इससे ऊपर वाले क्वेश्चन में। एक्सेप्टिंग द चैलेंज फ्रॉम द ब्रिटिशर्स, ठीक बात है। नेहरू रिपोर्ट, नेहरू रिपोर्ट ने नो स्टेट रिलीजन की बात की, नो सेपरेट इलेक्टोरेट्स की बात की, मुस्लिम लीग वेंट फ्रॉम रिजर्वेशन इन पंजाब एंड बंगाल, ठीक बात है। चलिए, लेकिन क्या अनईजी बंच ऑफ कॉम्प्रोमाइजेस था, वो बात पूरे आंसर में जगह जगह पर निकल के आनी चाहिए, वो यहाँ नहीं निकल रही। चलिए आगे चलिए। स्टोरी अच्छी है, बात ठीक की, लेकिन आंसर की बात नहीं हुई। पेटफुल डे 14 जनवरी, मकर संक्रांति का दिन, 1761, वेल प्लान्ड मिलिट्री साउंड बैटल, बैटल हो गई, ग्रेटली अफेक्टेड नॉर्थ इंडिया, ठीक बात है। आर्मीज ऑफ अब्दाली मराठास की आपने फाइट की बात कर दी, ब्लडशेड हो गया, किलिंग ऑफ करेजियस लीडर्स, चलो तो क्या करें, करेजियस लीडर्स मर गए यार, ये क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है। चलिए, अहमद शाह अब्दाली रूलर बन गए नॉर्थ इंडिया के, ऐसा नहीं हुआ, वो रूलर नहीं बनेंगे, वो अपने एजेंट को, अपने वैसल को, अपने आदमी को छोड़कर चले गए, माल ले गए, माल ले जाने के बाद वहां पर वो अपने वहां भी अंपायर कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाए, तो ये लीड आंसर नहीं है। देर इज लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग ऑफ द क्वेश्चन बाई ऑल द कैंडिडेट्स। चलिए आगे चलिए। शोकेस इंग्लिश एसेंडेंसी, बिल्कुल लास्ट पैराग्राफ बिल्कुल ठीक है, दिस इज द गुड पैराग्राफ, बट देन होल आंसर इज नॉट शोकेसिंग दिस, सो दैट इज वाई एवरेज मार्क्स ही आएगा, ठीक है। नेहरू इंडियन नेशनल कांग्रेस 1919 में ज्वाइन किया तो क्या करें, जनरल सेक्रेटरी बने तो क्या करें, नेहरू रिपोर्ट 28 में आई है भाई, तो उसके आगे की बात करो, बंच ऑफ कॉम्प्रोमाइजेस है कि नहीं है, आपने रिएक्शन तो बता दिया, लेकिन को क्या ऐसा है जिसको एग्जामिनर कॉम्प्रोमाइज कह रहा है, तो कॉम्प्रोमाइज वही है, पूर्ण स्वराज मांगने की बात है, वो ना मांगना
या कॉम्प्रोमाइज है। और यहाँ पर कोई भी ये बात नहीं लिख रहे हैं कि उतने एलिमेंट में जाने के लिए ब्रिटिश को प्रोवोक करना भी जरूरी नहीं था। ब्रिटिश वर चैलेंजिंग अस, बट दैट डजंट मीन वी शुड हैव शोन देम आवर रियल मिलिटेंट स्पिरिट व्हिच वाज ऑलवेज देयर विजिबल इवन इन द गांधीयन थॉट। तो चलिए, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत लड़ाई हुई, बताया है इन्होंने, हैविंग लास्टिंग रिपरकशंस, ये एक बहुत अच्छी लाइन है। चलिए आगे, इट डिड नॉट डिसाइड हु वुड रूल इंडिया, अफगान्स की बात की पहले एक पैराग्राफ में, दूसरी प्रिंसिपैलिटीज की बात की दूसरे पैराग्राफ में, नो मेजर पावर इमर्ज हुई वॉर के साथ, बहुत बढ़िया बात, तीनों लाइंस के अंदर एकदम एग्जैक्टली बता दिया, पता आपको भी था लेकिन आप बता नहीं पाए, यानी विनर्स ऑफ द वॉर इस बैटल को फायदा नहीं उठा पाए, लेकिन लूजर्स क्लियरली डिफाइन हो गए, जो मैंने आपको पहले भी अंतर में बोला, वो डिलिजिटिमाइज हो गया उनका एक तरीके से हियर, क्योंकि वो अब ब्रिटिश को वैसे चैलेंज नहीं कर सकते थे, मराठा की इंटरनल वीकनेस बाहर आ गई, मुगल सिस्टम की इनकैपेबिलिटी भी बाहर आ गई, पावर ऑफ फॉरन जो जैसे आप अफगान की कह लो तो वो भी नहीं कर पाएंगे, तो इससे क्लियरली ये हो गया कि जो पावर वैक्यूम रेडी हुआ वो ब्रिटिश ने ले लिया। इन्होंने भी ऐसा कुछ बहुत हाई फाई तगड़ी फैक्ट्स नहीं डाले, लेकिन जो बातें आप सब लोगों ने अपने आंसर में कही है इनसे ज्यादा फैक्ट्स बताए हैं, लेकिन आंसर की डिमांड को यही क्वेश्चन फुलफिल कर रहा है, भले ये बेस्ट ना हो लेकिन ये अबव एवरेज है। नेहरू रिपोर्ट हुई 1928, उसने भी वही बात की, चैलेंजेस की बात की, लॉर्ड चेम्सफोर्ड, चलो फर्स्ट एफर्ट टू फ्रेम कॉन्स्टिट्यूशन बताया, डिमांड बताई, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर बन सकता है ऐसा आया, अनईजी कॉम्प्रोमाइज किस बात का है कि हम डोमिनियन स्टेटस मांग रहे हैं वो मिल नहीं रहा है, और वाइस रॉय का इंडियन यानी जो ब्रिटिश का रूल हमें जो दबोचे हुए है वो आगे चल रहा है, दैट इज एन अनईजी कॉम्प्रोमाइज। मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में भी अनईजी कॉम्प्रोमाइज है, सेपरेट इलेक्ट्रेट, हम नेहरू रिपोर्ट कहती है नहीं चाहिए नहीं लेंगे, वो कह रहे हैं हमें तो चाहिए, वो रिजर्वेशन मांग रहे हैं, ये एक अनईजी कॉम्प्रोमाइज है। सोशलिस्ट और कंजर्वेशिस्ट, जैसे हमने बात की नेहरू और बोस, वो लिमिटेड गवर्नमेंट के आइडिया के खिलाफ है, वो चाहते हैं कि पूर्ण स्वराज या स्वराज मांगा जाए, तो कॉन्ट्रडिक्शन ये है जो पता आपको भी थे लेकिन आप आंसर में रिप्रेजेंट नहीं कर पाए। बीच में डाला तो यहाँ लास्ट में डाला गया है, मेजर ब्रेक थ्रू थी, फंडामेंटल राइट्स, डिमांड फॉर रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट कॉन्सेप्चुलाइज, प्रूव्ड रॉन्ग चैलेंज बाय द चेम्सफोर्ड, जो आपने भी शुरू में लिखा है ब्रिटिश चैलेंज, तो आपने किताबों की भाषा लिखी, आपने रटी हुई भाषा लिखी, आपने मेमोरी का प्रयोग किया, और इन्होंने आंसर को शो किया, नॉलेज आपके पास ज्यादा है, नंबर इनके पास ज्यादा है। सो दिस इज व्हाट वी कैन से, यू कैन यू नो स्टॉप द स्क्रीन शेयरिंग, थैंक यू वेरी मच। सो पार्थ बाबू, क्या कहना चाहेंगे आप? Can you hear me, Mr. Parth? Your video is also not visible. Be real quick. Parth हमारे साथ नहीं है, वो कहीं और धनुष चला रहे हैं। आंचल, what do you say? सर तो फुलफिल द डिमांड ऑफ कि वो पूरे हाँ? अंत में निकला। सर तो क्या? दोबारा बोलिए आंचल जी। लिखा सबने सब कुछ है, लेकिन है ना वो उस तरीके से मतलब बता नहीं पाए, रिफ्लेक्ट नहीं हो पाया कि बता हाँ नहीं जितना पाए, पूछा जा रहा है। चलो ठीक। हाँ ओके, मानसी बड़ी से एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज रिक्वायर्ड है, एंड उसके लिए भी क्लैरिटी नॉलेज वो रिक्वायर्ड है पहले, एंड फुलफिलिंग द डिमांड, मतलब फैक्ट वो पूछ ही नहीं रहा है तो फैक्ट लिखने की जरूरत ही नहीं है, आंसर में सीधा डिमांड की बात करनी चाहिए, ओके तो वो एप्लीकेशन से ही हो सर। करुणा व्हाट यू से। तो फर्स्ट क्वेश्चन में हमें जैसे एम्फसाइज करना चाहिए था उन फैक्टर्स पे जिन्होंने डिसाइड किया कि कौन रूल नहीं करेगा, एंड जो मराठा का इंटरनल स्ट्रक्चर था उस टाइम पे जैसे वो डिटोरिएट हो रहा था उस चीज के बारे में भी बात करनी चाहिए थी। एंड जो सेकंड क्वेश्चन है नेहरू रिपोर्ट के बारे में कि जो कॉम्प्रोमाइजेस थे वो एग्जिस्ट करते थे बट वो लिमिटेड डोमेन में थे, एंड जो कलेक्टिव एस्पिरेशंस थी वो लेके नहीं आगे जा पा रहा था, तो उस चीज के बारे में ज्यादा बात करनी चाहिए। क्यों नहीं हुआ इन आंसर्स में, क्यों नहीं आया तुम्हारे हिसाब से, एक दो लाइन में अगर समझ आ रहा हो? तो एनालिसिस पे ज्यादा ध्यान नहीं दिया आंसर लिखते हुए, बस अच्छा, एनालिसिस पे ज्यादा यही। ध्यान नहीं दिया, फैक्ट्स देने पर ज्यादा ध्यान दिया, मुझे आता है मुझे बताना है और मेरे पास फैक्ट्स हैं, ज्यादा ध्यान दिया ऐसा कुछ। तो मतलब वो नेचुरली होता है कि फैक्ट्स पहले लिखे जाते हैं बट एक फ्लो क्रिएट हो पाए कि उसमें एनालिसिस भी आ जाए, एंड एनालिसिस करते करते हम फैक्ट्स भी बता दें।
ओके थैंक यू. ओके हर्षिक, व्हाट डू यू से फाइनल पॉइंट्स फ्रॉम योर साइड? लास्ट वाला क्वेश्चन और मेरे क्वेश्चन में ज़्यादा अंतर नहीं था, क्योंकि उन्होंने भी सेग्रेट किया दोनों को पार्ट में. लेकिन बात था कि जो उन्होंने सिंपली पुटअप किया, मैंने उसको थोड़ा कॉम्प्लेक्स बना दिया. तो अगर वो लास्ट में जो मैंने लिखा ब्रिटिश का लाया वो लास्ट में भी, तो वो थोड़ा सा कनेक्टिविटी थोड़ा बढ़ जाता और थोड़ा सिंपल होता. क्या कह रही हो? बस कुछ आलू रायते में डाल दो, बना बनाया आलू है. पूछ लो पूछ लो. प्लीज रिपीट. हाँ सर, लास्ट वाले में जो ब्रिटिश का जो पार्ट था विद रिगार्डिंग को कौन रूल करेंगे, मैंने भी लिखा था. लेकिन उनका जो वो लिखे थे वो उभर के थोड़ा आया, मेरा बाकी से पॉइंट में मिक्स हो गया. तो आई थिंक देर शुड बी सम फॉर्म ऑफ क्लैरिटी, मोर क्लैरिटी इन आंसर राइटिंग, और सिंपल होना चाहिए तब वो. ओके ओके वंडरफुल. ओके थैंक यू वेरी मच एंड आई रियली अप्रिशिएट ऑल ऑफ योर एफर्ट्स. इट्स रियली एन आई ओपनर. इससे पता लगता है कि मात्र फैक्ट्स के आ जाने से या मात्र पढ़ लेने से आंसर नहीं बना करते हैं. वही बात है कि आंसर बनाने के लिए बहुत सारे एलिमेंट्स की जरूरत है. उसमें प्रैक्टिकलिटी चाहिए, हिम्मत चाहिए, सोच चाहिए, और आई एम श्योर वो धीरे धीरे आ रही है. There is nothing much, and you are not even very far away, and very sure, and very soon, you are going to get it. Thank you very much.